सत श्री अकाल दोस्तों, प्रोग्राम की हाल है मेरे शहर दर्शक, थोड़ा बहुत बहुत स्वागत है। अज 26 सितंबर 2021 तो बठिंडे का मेलोडी होटल, टाइम 2:45, एक स्टेज लगा होया, कुछ साड़ियाँ बच्चियाँ, कुछ भैन, एक बार ये सारे लोग जड़े ने इतने इकट्ठे हुए हैं। तुम देख रहे हो इनर व्हील क्लब बठिंडा, स्माइल एंड द एसथेटिक वेल बिगिन। ये जड़े लोग ने ये एक ईवेंट करवा रहे हैं, ईवेंट करवा रहे हैं। इतने रैंप बनया हुआ, तो रैंप के उत्ते बच्चियां जड़िया ने, मैं हमने थोड़ी देर पहला देखा सी, तुर रही सी। तो ये पिछे मोटिव की है वो पहला तो आप जान लीए भी ये पिछे की मोटिव की है, ये क्यों करवाया जा रहा है। भावें भावें साड़ियाँ भैन इतने घट ने है ना, पर रीजन आप पूछ। डॉक्टर साहब एक्सक्यूज मी मैडम, एक मिनट आओ प्लीज। तो आप क्यों ना इन तो पूछ लिए भी इन्हों का जो मोटिव है। ये दो भैन ने चौड़ा फैमिली तो ने, तो काइंडली मैं पहला तो नाम दस दौ, तो आप बैकग्राउंड यही लीए जिद पता लग जाए भी कि नाम पहला थोड़ा, प्रोफेशन की, जो ये करवा रहे हो, ये तो मोटिव की। ठीक है जी, मेरा नाम गगनदीप कौर है, तो मैं बठिंडे की उपज हाँ, इतों की गलियों के घूमी हाँ। तो मैं पता है कि इतने कितना ज़्यादा विमेन्स के अंदर शक्ति भरी हुई है, क्योंकि मैं अपनी जिंदगी दे विच चीज़ा देखी हैं, एक्सपीरियंस की हैं, असी वो प्रॉब्लम्स तो निकले हाँ। अज असी इंटरनेशनल लैवल से सर्टिफिकेशन लेके आए हैं, इस करके कि असी अपने लोगों वास्ते कुछ कर सकिए, क्योंकि सानू पता है हर एक प्रॉब्लम का कारण दिमाग दे थॉट प्रोसेस है, एंड इट इज़ ऑल रिलेटेड टू साइकोसोमैटिक प्रॉब्लम्स। सो वी आर, माई इंटेंट एंड माई सिस्टर्स इंटेंट इन एस्थेटिक वेलबींग इज टू गिव अ प्लेटफॉर्म टू द लेडीज ऑफ बठिंडा एंड अदर्स, सो दैट दे कैन क्योर देम सेल्फ, नॉट ओनली मेंटली फिजिकल, वट एवर एलिमेंट दे आर हैविंग। सो दिस इज नॉट अ प्लेटफॉर्म टू शो अप द ब्यूटी, द आउटर ब्यूटी, इट इज फॉर द ओवरऑल द होलिस्टिक ब्यूटी ऑफ देम। सो दिस इज अ प्लेटफॉर्म फॉर वीमेन। हाँ, इन्होंने एक गल की कि मैं ते मेरी भैन भैन हुणे भी नाल ही खड़े ने, ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬੁਲਾ ਲਈਏ। ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਭੈਣਾਂ ਜੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆਂ, ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਹੋਣਾ ਦੇ ਖਾਨਦਾਨ ਚੋਂ, ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਗੁੱਡ, ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਇਹ ਬੜੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਦੋਂ ਦਾ ਦੇਖਿਆ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਵੱਡੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਇਸ ਕਾਬਲ ਹੋ ਗਈਆਂ ਕਿ ਬਠਿੰਡੇ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਬੜੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਰਹੀਆਂ। ਕੀ ਨਾਮ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ? ਮੈਂ ਜਸਰੀਨ ਕੌਰ ਜੌੜਾ। ਜੌੜਾ ਸਾਹਿਬ, ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਜੀ ਐਸਥੈਟਿਕ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਆਈ ਐਮ ਅ ਫਿਜ਼ੀਸ਼ੀਅਨ। ਅੱਛਾ, ਕਿੱਥੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਬਠਿੰਡੇ ਜਾਂ ਬਠਿੰਡੇ ਤੋਂ? ਹਾਂ ਜੀ, ਮੈਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜੀ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਆਰਮੀ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਸੋ ਵੀ ਕੀਪ ਔਨ ਮੂਵਿੰਗ ਫਰੋਮ ਵਨ ਪਲੇਸ ਟੂ ਅਨਦਰ, ਐਂਡ ਹੀ ਵਰਕਸ ਇਨ ਦਾ ਆਰਮੀ ਐਜ਼ ਅ ਰੇਡੀਓਲੋਜਿਸਟ, ਐਜ਼ ਅ ਡਾਕਟਰ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਰਿਟਾਇਰਡ ਆਫਿਸਰਸ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਮੈਂ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਵੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਉਮਰ ਦੇ ਬੱਚੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਲੇਡੀਜ਼ ਆਏ ਨੇ, ਇਹ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਬਾਹਰਲੀ ਬਿਊਟੀ ਹੈ, ਅੰਦਰਲੀ ਬਿਊਟੀ ਜਿਹੜੀ ਦਿਮਾਗ ਦੀ ਗੇਮ ਹੈ। ਹੁਣ ਦਿਮਾਗ ਦੀ ਇੱਕ ਗੇਮ ਦੀ ਜੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਖਾਸ ਕਰ ਇੱਕ ਇੰਨੀਆਂ ਲੇਡੀਜ਼ ਸੀਗੀਆਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਘਬਰਾ ਗਿਆ ਵੀ ਯਾਰ ਕਿੱਥੇ, ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ, ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਸੰਭਾਲੂੰਗਾ, ਕਿਵੇਂ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਗੇਮ ਦਿਮਾਗ ਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਸ਼ਬਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਮਾਈਕ ਹੱਥ 'ਚ ਫੜਿਆ ਤਾਂ ਕੰਮ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪੈਣਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਦਿਮਾਗ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੇਮ ਦੱਸੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਹੋਰ ਕੀ ਕੀ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਹੋ ਦੋਨੋਂ ਭੈਣਾਂ ਰਲ ਕੇ? ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਟਾਰਟ। ਮੈਂ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਹਾਂ ਇੱਕ ਡੀਮਡ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੀ, ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਬੈਸਟ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਐਂਡ ਮੈਂ ਬਿਹੇਵੀਅਰਲ ਟ੍ਰੇਨਰ ਹੈਗੀ ਹਾਂ। EFT ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਫਰੀਡਮ ਟੈਕਨੀਕ, ਇੱਕ ਬੜੀ ਨਵੀਂ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ PhD ਕੀਤੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਆਈ ਐਮ ਐਨ NLP ਪ੍ਰੈਕਟੀਸ਼ਨਰ, ਨਿਊਰੋ ਲਿੰਗਵਿਸਟਿਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇਹ ਸਭ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰਨ ਦਾ ਮੇਰਾ ਮੋਟਿਵ ਇਹੀ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਾਂ। ਅੱਜ ਫਿਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਆਈਆਂ, ਬੱਚੀਆਂ ਆਈਆਂ, ਇਹ ਰੈਂਪ 'ਤੇ ਆਉਣਗੀਆਂ, ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰਲਾ ਹੁਸਨ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਕਰ ਰਹੀਆਂ, ਹੋਰ ਕੀ ਮੋਟਿਵ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਦਿਓ? ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਇਹ ਦੇਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਲੇਡੀਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਦੇ ਆਰ ਮੋਰ ਸਸੈਪਟੇਬਲ, ਜਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿਉ ਮੋਰ ਫ੍ਰਜਾਈਲ ਇਮੋਸ਼ਨਲੀ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀਆਂ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਏਲਮੈਂਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੈ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਫ ਦੇਅਰ ਸਾਈਕੋਲੋਜੀ। ਐਕਚੁਅਲੀ ਆਈ ਲੋਸ ਮਾਈ ਮਦਰ ਇਨ 2019, ਮੇਰਾ ਓਰੀਜਨ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨ ਦਾ ਮੇਰੀ ਮਦਰ ਦਾ ਹੀ ਹੈ, ਬਿਕੋਜ਼ ਸ਼ੀ ਵਾਜ਼ ਅ ਸਟਰੈਂਥ ਆਫ ਆਵਰ ਫੈਮਿਲੀ, ਸ਼ੀ ਵਾਜ਼ ਅ ਫਾਈਟਰ, ਸੋ ਮੇਰਾ ਰੋਲ ਮਾਡਲ ਮੇਰੀ ਮਦਰ ਹੈ, ਤੋ ਜੋ ਸਟਰੈਂਥ ਸਾਡੀ ਸਿਸਟਰਸ ਵਿੱਚ ਹੈ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਫਰੋਮ ਆਵਰ ਮਦਰ ਓਨਲੀ, ਸ਼ੀ ਵਾਜ਼ ਅ ਰੀਅਲ ਫਾਈਟਰ, ਜੋ ਵੀ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਦੇ ਵਿਲ ਆਲਵੇਜ਼ ਸੇ ਦੈਟ ਸ਼ੀ ਵਾਜ਼ ਅ ਟਰੂ ਫਾਈਟਰ, ਵੀ ਲੋਸਟ ਹਰ ਇਨ 2019, ਨਾਓ ਜਸਟ ਟੂ ਟੇਕ ਹਰ ਨੇਮ ਸ਼ੀ ਵਾਜ਼ ਰਣਜੀਤ ਕੌਰ, ਐਂਡ ਨਾਓ ਆਫਟਰ ਸ਼ੀ ਵੀ ਹੈਵ ਲੋਸਟ ਹਰ,
तो वो पावर हमारे में जैसे इम्बाइब हो गई एंड वी हैव स्टार्टेड रिफ्लेक्टिंग इट इन ऑल होराइजंस. उनके जाने के बाद मैंने ज़्यादा एक्सप्लोर किया अपने आप को एंड आई फील दैट जो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हैं वो सारी आपकी हेल्थ से रिलेटेड हैं. देर आर वेरियस स्टडीज ऑल्सो ऑन दैट और मैंने स्टडी भी की उन पर. ज़्यादातर स्किन प्रॉब्लम्स पर मैं डील करती हूँ, जैसे सोरियासिस, एक्जेमा हो गया है, ये सारी चीज़ें आपकी साइकोलॉजी से रिलेटेड हैं. मैंने काफ़ी लोगों को बठिंडा से भी क्योर किया है. दे आर ऑनलाइन कंसल्टेशन विद मी. प्लस आई बीन मूविंग टू वेरियस स्टेट्स. मैं जी यूपी घूम चुकी हूँ, लखनऊ, आगरा आई वॉज पोस्टेड इन पुणे फॉर टू टाइम्स, आई वॉज इन जलंधर. सो मैंने इतना सारा स्पेक्ट्रम जो इतनी लेडीज़ को स्टडी किया है उसमें हार्मोनल इम्बैलेंसेस जो हैं, पीसीओडीज हैं या ऐसी प्रॉब्लम्स हैं, ज़्यादातर साइकोलॉजी से रिलेटेड हैं और वो साइकोलॉजी हर लेडी की कॉमन है इंडियन हमारे सोशल सेटअप में. तो आई वॉन्टेड टू डू समथिंग फॉर देम सो दैट आई कैन रीच देम एंड हेल्प देम एंड शी इज़ हेल्पिंग हैंड टू मी बिकॉज शी इज़ द वन हु विल एक्चुअली एनालाइज द साइकोलॉजिकल रूट कॉज फॉर देयर ओरिजिन ऑफ द थॉट प्रोसेस एंड फिर उसको हम हीलिंग में हेल्प करते हैं बिकॉज सोरियासिस प्रैक्टिकली देखा जाए तो इट इज़ नॉट ट्रीटेबल. तो हमारी कोशिश यही है कि ऐसी स्किन प्रॉब्लम्स या ऐसी फिजिकल एलिमेंट्स जैसे ब्रांकियल एस्थमा हो गया या हार्मोनल प्रॉब्लम्स हैं, पीसीओडी स्पेसिफिकली स्ट्रेस ट्रिगर है उसका, ओबेसिटी ट्रिगर है उसका, तो उन चीज़ों को हम कैसे रिवर्ट कर सकते हैं जस्ट विद अ काउंसलिंग एंड लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन. सो दिस इज माई होल सोल आइडिया. देखो मैं इन्हों की गल इस करके बड़े आराम नाल सुन रहा सी, मैं देख रहा सी कि जिस तरह इन्होंने गल दसी भी मेरे मदर मेरी स्ट्रेंथ सी, तो हो सकता इन्हों दी धीआं इन्हों दे पुत्र है जिहड़े उन्हां दी स्ट्रेंथ ये होंगे. मोटिव जिहड़ा इन्हों का मैनू समझ आया जिस तरह मैं थैंक यू मैं इधर थोड़ी जी गल कर ला क्योंकि मोटिव की है. मोटिव ये भी जिस तरह ये इन्हों की स्ट्रेंथ इन्हों की मदर सी तो साडे जिहड़े कंटेस्टेंट जिहड़े ने वो इत्थे बैठे ने तो ये आपां इन्हां नूं पुछदे आ क्योंकि करोना चला गया हुण ये भी थोड़ा जिहा बंदियां ने थोड़ा हौसला आ गया भी चलो यार ठीक है हस खेड लईए इंजॉय कर लईए बड़ी मुश्किल. सत श्री अकाल बीबा जी. रौनक ही खत्म हो गई. अज प्रोग्राम हो रहा है सानू बड़ा ही चंगा लग रहा है. इन्नी रौनक देख के वी ऑल आर वेरी हैप्पी. वी आर एक्साइटेड टू बी हियर इन दिस इवेंट. हैप्पी. देखो एक औरत नू जदों श्रृंगार करना हुंदा ना तो वो हैप्पी क्यों नहीं होएगी. हाँ ना की कहना थोड़ा. जब वैसे भी कोई भी लड़की या फिर मतलब एक लेडी तैयार होती है तो उसको वैसे भी अपने आप पे एक कॉन्फिडेंस आ जाता है कि मतलब सेल्फ कॉन्फिडेंस हो जाता है. और कैसे बताओ एक मेनू समझ नहीं आती. एक पासे तुसी कह रहे हो सेल्फ कॉन्फिडेंस आता है तो फिर तुसी उधर पूछदे पे यार क्या कहूं मैं. चलो इन्हों पूछा जा रहा है भी मैं क्या कहूँ उधर देखा जा रहा है. आप गल करते हैं सुनीता की नाम थोड़ा. माई नेम इज राधा. लोकल हूँ. हाँ जी लोकल है. वैसे बेसिकली आई एम फ्रॉम लुधियाना. हाँ जी लुधियाना से बठिंडे से बहुत फर्क. हाँ जी हाँ जी बहुत ज्यादा इवेंट बहुत ज्यादा होते होंगे. हाँ जी हाँ जी बहुत. तो फिर इतने आके तो लगता है मैं किस शहर च आ गई. छोटा है ना असं छोटे शहर के लोग हाँ पर साड़ा दिल बहुत बड़ा. इस करके तुम देखो साड़िया मैं तो कहना साड़िया कुड़िया तुम देखो कितों कितों जाके आ गई. जोड़ा फैमिली की मैं गल करा तो अच्छा काम कर रही है. की कहना चाहूँ. नहीं इस सिटी के ऊपर डिपेंड नहीं करता, ये वहाँ के लोगों पर डिपेंड करता है. चाहे लुधियाना हो चाहे बठिंडा हो, मतलब मेन ये है कि इन्होंने इतना अपनी तरफ से एफर्ट किया है हम लोगों के लिए. ये तो किसको सब अपनी लाइफ में बिजी हैं. इन्होंने स्पेशली हम सब लोगों को मैसेज किया, इकट्ठा किया. हम लोग मतलब जो नॉर्मली घर में बैठे हुए थे सबको था चलो करोना है, अब धीरे धीरे लाइफ में वापस आ रहे थे, बट इन लोगों ने हम लोगों को आगे पुशअप किया. इस वजह से हम आज यहाँ पे हैं सर. इन्होंने शुक्र मनाया होना करोना तो बाद भी चलो यार हस्बैंड घरों बाहर निकलने शुरू हुए थोड़ी आज़ादी मिली. अज इन्हों के हसबेंड्स ने बड़ा शुक्र मनाया होना भी चलो शुक्र है यार घरों थोड़ी देर लिए बाहर गई ने ते घर के भांडे नहीं मांजने पैने. नहीं तो हुक्म यह चलता आ कपड़े धो दो जी, कपड़े सुकने पा दो जी, भांडे मांजवा दो. की कहना. मेरा नाम तवलीन कौर जौड़ है एंड आई एम अनमैरिड. तो मैं यह कुछ नहीं करना पैदा यह कोई एक्सपीरियंस नहीं है, बट आई एम हैप्पी कि मैं इतने आई हूँ. अगे बढ़ रहे हैं पूरा. बठिंडा इज़ वेरी बिकमिंग अ वेरी ब्रॉड सिटी नाउ एंड बहुत ओपन माइंडेड लोग हो गए हैं. इतने फैशन शोज हो रहे हैं, अगे बढ़ रही हैं कुड़ियाँ एंड आई एम वेरी प्राउड दैट आई एम हेयर टूडे. छोटी भैन सुनीता क्योंकि मैनू पता भी जिस तरह इन्होंने कहा भी मैं तो अनमैरिड है ना एक्सपीरियंस भाभी तो हो जाता है.
नहीं नहीं एहो जी कोई गल नहीं हैगी ਆਪਾਂ ਉਹੀ ਗੱਲ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਫੈਮਿਲੀ 'ਚ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਰਾਧਾ ਮੈਮ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਹਾਂਜੀ ਜੇ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਆਪਣਾ ਆਸ ਪਾਸ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਬਰੋਡ ਮਾਈਂਡਡ ਰੱਖੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਤਾਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬੁਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਆਪਾਂ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬਰੋਡ ਮਾਈਂਡਡ ਸ਼ੁਰੂ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸਿਖਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਇਹੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬਰੋਡ ਮਾਈਂਡਡ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾਉਣਾ ਬਿਕੋਜ਼ ਬੱਚਿਆਂ 'ਚ ਇੱਕ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਇੱਥੋਂ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਘਰੋਂ ਕੱਢਣ ਦੀ ਕਰਦੇ ਨਾ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਯਾਰ ਕੁੜੀਆਂ ਘਰੋਂ ਨਾ ਨਿਕਲਣ ਯਾਰ ਸਮਾਜ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਚੱਲਦੀ ਸੀ ਮੈਡਮ ਕਿ ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਬਾਹਰ ਆਏ ਹੋ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਆਏ ਹੋ ਬੜੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਕਰੋਨਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚਾਹ ਚੜ੍ਹ ਜਾਣਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਚਲੋ ਯਾਰ ਵਧੀਆ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਪਰ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਕੀ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਆਉਂਦਾ ਕੀ ਕੁਛ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ बहुत कॉन्फिडेंस आता है इस तरह के इवेंट में। पहले मैं पार्टिसिपेट ही करना चाहती थी इवेंट, फिर लेकिन मैंने इवेंट स्पॉन्सर कर लिया बिकॉज मेरी स्किन केयर ब्रांड है तो एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, काफ़ी सारी ऑडियंस को इंट्रोड्यूस हो जाता है अबाउट दी ब्रांड, बहुत अच्छा लगता। अच्छा मैं इन्हों गल कर रहा तो उधरों साढ़े मेयर साहब ने जोड़े वो आए तो मैं येगा भी ये भी चंगा लगता कि मेयर साहब आए ने हौसला वधाउण दे लई आए ने सारयां दा ते मैनूं इह लगदा कि मेयर साहब नाल आपां 2 मिंट गल कर लईए। मेयर साहब सति श्री अकाल। वायरल इह तां देखो फिर भी तुसीं इह कह लो भी हौसला वधाउण दे लई सारयां दा मेयर साहब इत्थे आए ने, की कहना चाहोगे मेयर साहब? अज मेलडी होटल विच काफी अच्छा प्रोग्राम रख्या गया है। जिस तरह तुसी कह रहे सीगे कि मैनू मेयर साहब पूछ रहे सीगे भी की प्रोग्राम है, इनवाइट किने कीता सी? इनवाइट ते मैं ही कीता सी। मैं कीता सी। तुसी देखो तुहाडे नाल उहनां दा प्यार किन्ना, उहनां ने तुहाडे इक आवाज़ ते बहुत डाउन टू अर्थ है। मतलब असी बठिंडा के लोग जो है बहुत ही लक्की फील करते हैं भी सानू इन्ने अच्छे जो मेयर है मिले हुए हैं। इन्होंने एक फोन करो जरूर आते, अभी भी देखो ये बुखार है इन्हों दो तीन दिन तो इन्होंने वायरल से, फिर भी मैं प्लीज़ 5 मिनट ले आ जाओ और इन्होंने फिर भी टाइम कढ़िया। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੀ ਸਿਹਤ ਠੀਕ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਰੈਂਪ ਤੇ ਕੈਟਵਾਕ ਕਰ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਹੋਇਆ ਸੀ ਵੀ ਵਾਕ ਰੈਂਪ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਨਾਈਸ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਵੀ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਪਰ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਮੇਅਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕਿ ਮੇਅਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿਉਂਕਿ ਵਾਇਰਲ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਾਂ ਦੁਖੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਇੰਨਾ ਬਹੁਤ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ ਮੈਡਮ ਮੇਅਰ ਹੋਣੀ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਆਏ ਨੇ ਹਰ ਉਮਰ ਹਰ ਵਰਗ ਦੇ, ਕੁਛ ਬੱਚੀਆਂ ਵੀ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਦੇਖੀਆਂ ਸੀ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਐਸੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਾਂ ਜਾਂ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਉਮਰ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਕ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਆਉਂਦਾ। ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਇਵੈਂਟਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਅਸੀਂ ਬਿਊਟੀ ਅਤੇ ਮੇਕਅਪ ਕਰ ਲਿਆ, ਅੱਛੀਆਂ ਡਰੈਸਿਸ ਪਾ ਲਈਆਂ, ਕਰਦੇ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ, ਹੋਰ ਕੀ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ 'ਚ? ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਲਪ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕੌਨਫੀਡੈਂਟ ਹੋਣਸ, ਲਾਈਕ ਯੂ ਰਿਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਯੋਰ ਸੈਲਫ ਇਨ ਫਰੰਟ ਆਫ ਸੋ ਮੈਨੀ ਪੀਪਲ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧਦਾ ਇਸ ਨਾਲ। ਐਂਡ ਇਟਸ ਨੋਟ ਜਸਟ ਅਬਾਊਟ ਬਿਊਟੀ, ਇਟਸ ਆਲਸੋ ਅਬਾਊਟ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਆਪਣੇ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਇਨਰ ਬਿਊਟੀ ਨੂੰ ਰਿਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਇੱਕ ਬੀਬਾ ਜੀ ਬੈਠੇ ਸੀਗੇ, ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਉਮਰ ਦਰਾਜ਼ ਨੇ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੁੰਦੀ ਉਮਰ, ਪਰ ਬੱਚੀਆਂ ਜਦੋਂ ਨਾਲ ਆਉਂਦੀਆਂ ਤੁਸੀਂ मैं समझ गया नहीं तुहाडे नाल गल इस करके करनी है क्योंकि यंगस्टर जिहड़े ने ओह आ चुके, उहनां नाल मैं गल कर चुके हां, जदों तुसीं अपनियां बच्चियां नूं इदां स्टेज ते लैके आउंदे हो की सोच के लैके आउंदे हो भी कॉन्फिडेंस आएगा क्योंकि तुसीं दुनिया देख चुके हो, उहनां नूं दुनिया दिखाउणी है। हां जी हां जी, थोड़ा होर डिटेल बहुत अच्छा लगा। आपां उहनां नूं पुछ लैणे जिन्हां नूं लैके आए हो, तां बिल्कुल इह देखो इही हुंदा कि असीं की हुंदा जदों असीं घूम लैंदे आ, कहिंदे ना भी मैं तां यार सारा कुछ देख लिया हुण मैं अपने बच्चां नूं कुछ दिखाउणा, तां तुसीं आए हो? की नाम तुहाडा? नंदिनी, आई एम डाइटिशियन नंदिनी। ओके, फिर तां थोड़ा डाइट बारे दसदे होवोंगे है ना? पर इह अपनी डॉटर नूं नहीं लैके, अपनी डॉटर इन लॉ नूं लैके आए आ। इह इह प्यार दी गल हुंदी है ना, जे सस जिहड़ी ਮਾਂ ਬਣ ਕੇ ਰਵੇ ਤੇ ਨੂੰਹ ਧੀ ਬਣ ਕੇ ਰਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਪਿਆਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦਿਖਦਾ, ਉਹੀ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਨ ਅਸੀਂ ਆਏ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਲਓ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਉਹ ਆਪ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਬਿਠਾਇਆ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸੱਸ ਕਹਦੇ ਲੈ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਕਿੱਦਾਂ ਬਹਿ ਗਈ ਬਈ, ਪਰ ਇਹ ਪਿਆਰ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੁਣ ਈਵੈਂਟ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋਣਾ, ਮੇਰਾ ਮਕਸਦ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ, ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਇੱਕ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਸਰਕਲ ਵੀ ਵੱਧਦਾ, ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਵੱਧਦੀ ਹੈ, ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਸ਼ੇਅਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸਿੱਖਦੇ ਹਾਂ। इस करके हुण इह आ वी मैनू तुसीं दिओ इजाजत क्योंकि इन्होंने अपना जिहड़ा ईवेंट है ये शुरू करना है, हौसला एक दूसरे का वधांदे रहिए। कैमरामैन गगनदीप दे नाल मैनू शुभिंदर सिंह नूं दिओ इजाजत, सति श्री अकाल।